view the opportunity to communicate with the best career counselors and understand what's good for you after class 10. Session is being held. Career counseling is basically a process that helps individuals identify and explore various career options, make informed decisions about their careers, and develop strategies to achieve their goals. We might not be able to know properly what our strengths and weaknesses are, but teachers can prove to be a right guiding hand, right? Because your teachers are there with you throughout the day, they teach you, so they know what are your strengths and weaknesses, right? So here that is the reason why we have conducted a career counseling session, where they will be letting you know that what career options are available which you can choose. Because you must have already thought, or some people must have yet, you've not decided ki hame aage kya karna hai. Some children must have already decided ki abhi hame aage kya karna hai, right? So, and many people are already confused ki ye particular cheez maine sochi hai, but ye main aage kar paunga ya nahi kar paunga, right? So we are there to help you out with that. This program will help students to see a variety of available academic options that would help you all through your preferred learning styles and help you find how to develop plans to reach your goals and how to reach your educational and occupational goals. So without wasting much time, now I would like to call our respective teachers to guide you with the same. Thank you. Even the parents want their child to go for this stream. There are lots of teachers and parents and my dear students. Jaisa ki Prashant sir ne aapko bataya ki 10th ke baad kya lena chahiye. To main aap log ko ye nahi push kar raha hu ki aap ye le. Main aapko simply ye batane ja raha hu ki agar aap PCM ya PCB mein choose karenge तो उसको आगे आपके क्या क्या फ्यूचर में ऑप्शन मिलेंगे. क्लियर? तो जैसे प्रसाद सर ने बताया कि फिजिक्स केमिस्ट्री एंड मैथ्स, तो ये जो पीसीएम ग्रुप होता है ये बेसिकली अगर आप पीसीएम ग्रुप ऑप्ट करते हैं तो उसके साथ दो आपको ऑप्शन, एक सब्जेक्ट और इंग्लिश रहेगा कंपलसरी और दूसरा एक ऑप्शनल. वेरी गुड मॉर्निंग ऑनरेबल डायरेक्टर सर, रिस्पेक्टेड प्रिंसिपल मैम, टीचर्स, पेरेंट्स एंड माय डियर स्टूडेंट. जैसा कि हमारे पीसीएम ग्रुप के मैथमेटिक्स के प्रशांत सर और दीपक सर पीसीएम और पीसीबी दोनों स्कीम पर अच्छे से आपको समझा दिया है, तो मुझे ज़्यादा कुछ कहने की जरूरत नहीं है. फिर भी मैं कहना चाहूँगा कि अगर कोई स्टूडेंट पीसीएम और पीसीबी दोनों लेना चाहे तो दोनों ले सकता है. दोनों के लिए भी ऑनरेबल डायरेक्टर साहब, प्रिंसिपल मैम, रिस्पेक्टेड टीचर्स, डियर पेरेंट्स एंड माय डियर स्टूडेंट्स, आई एम हियर टू काउंसिल यू रिगार्डिंग योर बायोलॉजी स्टूडेंट्स एंड व्हाट आर द ऑप्शंस आफ्टर ऑप्टिंग द बायोलॉजी लाइक पीसीबी फिजिक्स केमिस्ट्री एंड बायोलॉजी. सो प्रशांत सर, दीपक सर एंड छोटूलाल सर ऑलरेडी टोल्ड यू check your strength. So first of all, there is a question, how will you guys check your strength? How will you guys identify your interest? Hamara interest kisme hai, hum kaise identify karenge? Iske liye agar aapka interest mathematics mein hai lekin aapko biology bhi pasand hai lekin aapko history padhna bhi pasand hai, so then you guys are confused ki फ्यूचर हमारा हिस्ट्री में ज्यादा अच्छा होगा कि बायोलॉजी में ज्यादा अच्छा होगा कि मैथमेटिक्स में ज्यादा अच्छा होगा. उस केस में आप अपने प्रीवियस 4 to 5 ईयर के एक्सपीरियंस को चेक करो, रियलाइज करो, एनालिसिस करो कि किस. गुड आफ्टरनून प्रिंसिपल मैम, डायरेक्टर सर एंड वेरी वार्म वेलकम टू आवर स्टूडेंट्स एंड पेरेंट्स. माय फर्स्ट क्वेश्चन इज व्हाई कॉमर्स, कॉमर्स क्यों? ये मुझे बोलना कि कभी नहीं पढ़ा इसके, बाकी सारे सब्जेक्ट आप पढ़ते हैं. अगर ये तो हमें एक ऐसी स्ट्रीम है जो टोटली न्यू है, आउट ऑफ द सिलेबस, आउट ऑफ द बॉक्स, कहीं से आ गया कॉमर्स. बिफोर आंसरिंग दिस क्वेश्चन लेट मी टेल यू टू इंसिडेंट. इसको आंसर करने से पहले दो
घटनाओं के बारे में बताना चाहता हूँ मैं। 1991 में एक फाइनेंशियल क्राइसिस हुआ था, एक आर्थिक तंगी हुई थी। उस टाइम हमारे फाइनेंस मिनिस्टर थे डॉक्टर मनमोहन सिंह। उस टाइम में क्या हुआ था कि हमारा देश एकदम बेरोजगारी के लिए था, कर्ज में डूबा टोटली डेट। उस टाइम पे जिन्होंने बचाया वो थे हमारे डॉक्टर मनमोहन सिंह, एंड ही वॉज अ रेनाउंड इकोनॉमिस्ट। एक इकोनॉमिस्ट थे वो, और इकोनॉमिस्ट बनते कैसे हैं, वो इकोनॉमिक्स की पढ़ाई करते। गुड आफ्टरनून ऑनरेबल चेयरमैन, रिस्पेक्टेड डायरेक्टर सर एंड प्रिंसिपल मैम, पेरेंट्स, डियर स्टूडेंट्स एंड टीचर्स। आई सुरेंद्र फ्रॉम यूनिटी स्टेट वुड लाइक टू टेक कैरियर काउंसलिंग टुडे व्हाई वी टेक ह्यूमैनिटीज। सर ने कहा साइंस कॉमर्स, बट कंट्री को कौन चलाए, देश को कौन चलाए, आवर एग्जीक्यूटिव्स, आवर जुडिशरी, इसके बिना कंट्री चलेगी? यस स्टूडेंट, चलेगी। देन जिस रीति डिफिकल्ट, ठीक है। तो सबसे पहले हमें क्या करना है,
कि 15 मिनट एटलीस्ट 15 मिनट आपको क्या करना है, पेपर को अच्छे से पूरी क्वेश्चन को देखना है। इससे आपको ये पता चल जाएगा कि कौन सा क्वेश्चन हम पहले कर सकते हैं, कौन सा इजी है हमें पहले कराना चाहिए, और कुछ क्वेश्चन ऐसे होंगे जो कि कंफ्यूजिंग टाइप के क्वेश्चन होंगे, तो उसे हमें लास्ट टाइम के लिए छोड़ना है, ठीक। और कोई ऐसा क्वेश्चन होगा जिसपे थोड़ा हमें थिंकिंग करने की ज्यादा जरूरत है उसको, तो उस क्वेश्चन को हम लास्ट में छोड़ेंगे, ठीक है। और उसके बाद क्वेश्चन पढ़ने के बाद जब हम लोग क्वेश्चन अपना सॉल्व करना स्टार्ट करें तो हमको ये ध्यान देना कि जो भी क्वेश्चन हम लिखे पैराग्राफ वाइज नहीं लिखना है, पॉइंटर के साथ लिखना है, पॉइंटर के साथ। और इसके साथ ही साथ हमें ये भी देखना है कि क्वेश्चन हमारे कितने मार्क्स के हैं, कितने मार्क्स के हैं। ये नहीं कि हमारा क्वेश्चन 1 मार्क्स का और हम लिख दे, ऐसा नहीं करना। अगर 1 मार्क्स का क्वेश्चन है तो हमें 1 ही पॉइंटर देना है, उसके बारे में लिखना है। अगर हमारे पास 3 मार्क्स का क्वेश्चन है, परम आदरणीय हमारे संवेदनशील जागरूक जो अतिथि के रूप में विराजमान है, हमारे समस्त अभिभावक यहाँ पर बैठे, हमारे सुभाष चंद्र अकेडमी के कुशल मेहनती कर्मठ शिक्षकगण, अनुभवी योग्य कर्मठ हमारी सुभाष चंद्र अकेडमी की प्रिंसिपल मैम, संसाधन को लाने वाले कुशल मार्गदर्शन देने वाले हमारे एनर्जेटिक डायरेक्टर श्री राहुल जी, हमारे सहायक कर्मी एवं हमारे संवेदनशील ऊर्जावान प्रतिभाशाली विद्यार्थियों, सर्वप्रथम मैं इस संस्था की तरफ से अतिथि के रूप में आए हुए समस्त अभिभावक गण का स्वागत एवं अभिनंदन का आभार व्यक्त करती हूँ कि उन्होंने अपना कीमती समय और अमूल्य योगदान दिया। प्यारे बच्चों का कैरियर काउंसलिंग का आयोजन रहा, जिसके तहत हमारे यहाँ एक्सपर्ट टीचर, विषय संबंधी टीचर अपने अपने सब्जेक्ट अकॉर्डिंग के तहत स्ट्रीम बताए, जो मुझे विश्वास है कि हमारे सारे विद्यार्थीगण, हमारे अभिभावकगण अब अच्छे सुनकर आत्मसात करेंगे, क्योंकि प्यारे बच्चों अब आपका विद्यार्थी जीवन का निर्णायक मोड़ आ चुका है, क्योंकि जब तक अपना पांव पानी में नहीं भिगोएंगे तब तक कैसे निकलेंगे। जब तक आप पानी में आप छलांग नहीं लगाएंगे तब तक कैसे निकलेंगे, तो आपको पानी में पैर भिगाना ही पड़ेगा, तो तैयार हो जाएंगे। एक महान कवि ने भी कहा है, जिन ढूंढा तिन पाइया गहरे पानी बैठ, मैं बेचारा ढूंढ गया रहा किनारे बैठ। इसका अर्थ ये है कि जो पानी की गहराई में जाएगा वही तो मोती लाएगा, और ये सोच करके पानी में मैं जाऊंगा और डूब जाऊंगा और किनारे ही बैठ करके बैठा ही रहा कि मैं डूब जाऊंगा, मैं नहीं जाऊंगा, और तब तक वो
किनारे बैठे के ही बैठे रह गए तो आपको पानी में डूबना है, छलांग लगाना है। मेरे टीचर आपको इतना तालीम दिए होंगे कि कैसे डूब के निकलना है। आप मेरे ये टीचर अर्जुन है, आप अभिमन्यु हैं, कैसे डूब के निकलना है ये शिक्षा तो जरूर दिए होंगे। और मेरा विश्वास है कि आप गहरे पानी में डूबेंगे और मोती को लाएंगे और मैं उनकी इंतजार करूंगी, आपको कॉन्ग्रेचुलेट करूंगी, बधाई दूंगी और मैं आपका भी नाम रोशन होगा, मेरी संस्था का भी रोशन होगा, मेरे जीवन की भी यही उपलब्धि है। और मैं अंत में आप लोगों को आशीर्वाद देती हूँ, बेस्ट ऑफ लक, गॉड ब्लेस यू, थैंक यू। देखिए सब लोगों ने पढ़ाई की सारी चीजों की बातें कर दी, ये बताया कि आप ऐसे करो ये चीजें हो जाएंगी। मैंने भी बीटेक किया है, अभी फिलहाल जॉब छोड़ी, जॉब करके मैं अपना जॉब करा, बिजनेस स्टार्ट किया है, कहां तक पहुंचूंगा ये नहीं पता, पर मैं कहता हूं कि जितना एक नॉर्मल सैलरी वाला बंदा कमाता है उतना मैं कमा रहा हूं। तो ये चीजें इतनी बताई गई कि आप ये स्ट्रीम लेके ये चीजें आप कर सकते हो। मैं ये भी चाहता हूं ना कि आप लोगों में से कोई अडानी और अंबानी भी बनेगा, लोग नौकरी के पीछे भागेंगे। मैं बस ये कहना चाहता हूँ, तो शिक्षा है बस आपको जीना सिखाएगी, उसके बाद जिंदगी में साइंस फिट। मैं पढ़ाई के खिलाफ नहीं हूँ, पढ़ाई आपका बेसिक जरिया है, ये आप कभी नहीं छोड़ना चाहेंगे, ना तो मैं चाहूंगा कि आप छोड़ो, क्योंकि मैं भी उसी शिक्षा के दम पे ही तो यहाँ पे बोल पा रहा हूँ। लेकिन जिंदगी में इसका बहुत महत्व नहीं आएगा अगर आप जिंदगी में बहुत सारी प्रॉब्लम आएंगे। तो मैं बस ये चाहता हूँ कि आप व्यवहार कुशल भी हों, व्यवहार कुशल में जिंदगी में जैसे होता है कि हम करना कुछ चाहते हैं होता कुछ है, हमारे पास स्किल्स अच्छी है, नॉलेज अच्छी है, प्लेटफॉर्म अच्छा नहीं है, अब हम परेशान हो रहे हैं कि हम क्या करें, हमारे पास तो सब कुछ है वो कुछ नहीं रहा। सबसे पहले बात यही है कि आप लाइफ में क्या करना चाहते हैं तो आपका मैटर है, लाइफ आपकी इस समय कहाँ पे है ये भी आपको ही देखना है। आपको मैं एक चीज बता दूं, माइंड के बारे में बताना चाहता हूँ, अगर आप शिक्षा में कुछ और ऐड करना चाहें माइंड से रिलेटेड, तो यहाँ पे जैसे दो चीज होता है, जैसे मैं यहाँ पे इस संस्था के मालिक है, गेट पे कोई बंदूक लेके आ गया तो वहां पर जो चौकीदार होगा उसको अंदर नहीं आने देगा, लेकिन अगर मैं उसको चाहे तो अंदर आ सकता है, वो चाहे गुंडा हो, बदमाश हो, सच्चा हो। तो माइंड क्या आपका दो पार्ट होता है, कॉन्शियस और सबकॉन्शियस माइंड। तो जब जो आपकी जो सारी पावर है आपके सबकॉन्शियस माइंड के पास पड़ी है, कॉन्शियस माइंड के पास कुछ नहीं है, वो बस विचार को ट्रांसफॉर्म कर सकता है। जैसे मैं जो समझ लीजिए कि आपका सबकॉन्शियस माइंड है वो मैम है, जो आपका कॉन्शियस माइंड है आपका चौकीदार है, चौकीदार के पास परमिशन उतना ही है जितना वो संभाल सकता है, क्योंकि जो आपके अंदर से डीपेस्ट जैसे आपको बहुत गहरी नींद आ रही है, आप चाहते भी नहीं रोक पाओ, तो आपकी वहां की सारी स्किल गायब हो जाए। तो जो पावर है आपको सबकॉन्शियस माइंड के पास पड़ी है, तो आप अगर उसका यूज कर पाए किसी तरीके से, तो आप क्या बनना चाहते हैं, कब बनना चाहते हैं, कैसे करना चाहते हैं, सारा चीज का जवाब आपके उसके पास पड़ा है। हम या फिर कोई भी गार्जियन जो भी चीजें जितनी भी बताते रहेगा उसको होता है ना, कोई चौकीदार वाला हाल है, सबकॉन्शियस माइंड तक तो बात पहुंची नहीं रही, जब उसके पास तक बात नहीं पहुंचेगी आपको बदल नहीं पाओगे, आप चाहते रहोगे मैं ये करूं मैं करूं, होता कुछ नहीं। तो सिंपल सा बनता है कि आप सबकॉन्शियस माइंड तक योगा मेडिटेशन किसके थ्रू पहुंच सकते हैं, ये मैं अगर आप थोड़ा सा जानना चाहे एनएलपी प्रोग्राम होता है माइंड लिंग्विस्टिक संस्कृत, उसका एग्जैक्ट आइडिया नहीं मेरे को, लेकिन आप अगर वहां से चाहें तो आप सर्च कर। थैंक यू ऑनरेबल चेयरमैन मैम एंड डायरेक्टर सर फॉर गिविंग अस दिस वेरी इंपॉर्टेंट अपॉर्चुनिटी। सेकेंडली लॉट ऑफ थैंक्स टू आवर ऑनरेबल पेरेंट्स एंड गार्डियन, बहुत लोगों को मैं शायद पहली बार देख रही हूँ, तो आप सभी लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद सुभाष चंद्र एकेडमी की ओर से कि आप लोग आए।